अस्सलामुअलैकुम डियर zoologists. I am Iqbal Siyal. उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे. Here I am going to share 100 plus points on birds. These points will help you out to get good score in your lectureship test of zoology. But before sharing those points, let me share with you some graphs and images which will help you to understand those points which I am going to share. Birds में फिलाइट के 4 टाइप्स होते हैं. You can see here this is the hovering type of flight and found in hummingbirds. This type of flight is a soaring flight found in eagles, and this one is flapping flight. Flapping flight जो है सबसे most common flight है, flight type है birds में, and this one is gliding flight. My points will also be concerned with the orders of birds. So this mini poster was taken from exploringnature.org. So there's one mistake in this, that is Struthioformis, जिसमें ये जो आर्डर है ये सिर्फ और सिर्फ ऑस्ट्रिचेस से बिलोंग करता है. ऑस्ट्रिचेस बिलोंग टू द आर्डर Struthioformis. And if we talk about other flighted birds, that is emus, rheas, kiwis and cassowaries, इसके जो है अलग आर्डर्स हैं. Gaviformis includes loons, Passeriformis songbirds, Ceraciformis kingfishers, ऊल जो हैं Strigiformis से बिलोंग करते हैं. Pisiformis woodpeckers, Galliformis crows, quails, pheasants and turkeys, Apodiformis hummingbirds, and order Caridiformis sandpipers and seagulls, and Seriformis geese, swans and ducks. इनके फीदर्स जो हैं हाइड्रोफोबिक होते हैं. एंड Psittaciformis includes macaws and parrots. Syconiformis includes herons, Columbiformis doves and pigeons, and order Falconiformis includes hawks, eagles and vultures. So these are some common orders of birds. This is an image taken from National Geographic Kids website. So this is a representative image of Archaeopteryx, a connecting link between reptiles and birds. बर्ड्स में जो फिलाइट मसल्स होते हैं दोज आर एक्चुअली biceps and their triceps, and there are 4 arms which help them for flight, and these type of muscles are the strongest and or maybe the largest muscles in their body. Birds are divided into 2 main groups. एक हैं flightless birds और दूसरे हैं flying birds. Flying birds के जो sternum है वो keel like होती है, like this one. This one is sharp and keel like. एंड ये जो है फ्लाइलेस बर्ड्स की जो है स्केलेटन है, इसमें आप देख सकते हैं कि इसका जो स्टर्नम है वो कील लाइक नहीं है बट इट्स राफ्ट लाइक. सो देयर इज ए ह्यूज डिफरेंस बिटवीन द स्टर्नम ऑफ फ्लाइंग birds and sternum of flightless birds. And the other difference between these two flying and flightless birds is that the muscles of flightless birds are poorly developed. उसके सही तरह से मसल डेवलप नहीं होते. एंड फ्लाइंग बर्ड्स में मसल्स हाईली डेवलप्ड होते हैं जो कि उन्हें उड़ने में हेल्प करती हैं. एक बर्ड है आर्कटिक टर्न, जिसका जो माइग्रेटरी रूट है सबसे तवील तरीन है. आर्कटिक टर्न ट्रेवल्स फ्राम एंटार्क्टिक टू आर्कटिक ओशियन and from the Arctic to the Antarctic again. So this is the bird that has the highest migratory
route, and we can say that this is the bird that is the longest migrator. बर्ड्स में फीदर के टाइप्स होते हैं. सो यू कैन सी हेयर डाउन फीदर, कैंटर फीदर, सेमी प्लूम फीदर, ब्रिस्टल फीदर, फ्लाइट फीदर्स एंड फाइलोप्लूम फीदर. बर्ड्स में जो फीदर्स होते हैं, प्लूम्स होते हैं, उसके ये पार्ट्स हैं बार्ब एंड बारब्यूल्स एज वेल एज हुक दैट इज़ हेमुलस. तो बर्ड्स हैं अपने प्लूमेज को मेंटेन करने के लिए और हुक्स को रीहुकिंग कर सकते हैं, हेमुलस को रीहुकिंग करते हैं अपने प्लूमेज को मेंटेन करने के लिए. प्लूमेज क्या होता है? दिस इज द ओवरऑल वाट एवर द फीदर्स देयर इज दैट इज फाउंड ऑन बर्ड्स बॉडी और देयर विंग्स, दैट इज नोन एज प्लूमेज. बर्ड्स में क्लेविकल्स होते हैं जो कि फ्यूज़ किए हुए हैं इनटू विशबोन, या उन विशबोन को हम फार्क्यूला भी कह सकते हैं. सो दैट इज़ द विशबोन. Okay, now let's talk about those points which I am going to share. Whatever the images I have shared, these images are pertinent to the points which I am going to share. So dear zoologists, the points which I am going to share are taken from textbooks from first year to MSc level, like Miller and Harley and Sin textbook boards. Jamshoro. The point number 1 is the birds are evolved from reptiles called Saurischia, one of the two subgroups of dinosaurs. Dinosaurs के दो subgroups हैं, उनमें से एक जो subgroup है Saurischia. So इन्हीं में से जो birds हैं वो evolve हुए हैं. On evolutionary perspective, modern birds are derived from the Saurischean lineage of dinosaurs. Given that the birds are derived from the Saurischia, so उसकी lineage को हम कह सकते हैं Saurischean lineage. Hence on cladistical perspective, the birds can be termed as modern dinosaurs. बर्ड्स को हम मॉडर्न डायनासोर्स भी कह सकते हैं क्योंकि वो डायनासोर से इवोल्व हुए हैं. द बर्ड्स आर आल्सो नोन एज द ग्लोरीफाइड रेप्टाइल्स बिकॉज ऑफ देयर सिमिलरिटीज विद रेप्टाइल्स. बर्ड्स को हम ग्लोरीफाइड रेप्टाइल्स कह सकते हैं क्योंकि उनका जो आउटर फॉर्म है वो रेप्टाइल से मशाबत रखता है. Fossils of Archaeopteryx were discovered in 1861 in Bavaria, Germany. Those fossils were pigeon-sized. Archaeopteryx के जो fossils थे वो pigeon size के जितने थे और उसके fossils 1861 में जर्मनी में डिस्कवर किए गए थे. Archaeopteryx lived during Jurassic period, 150 million years old. Archaeopteryx is also known as the oldest bird. According to zoologists, they were great in gliding. Archaeopteryx gliding में माहिर थे. And according to some zoologists, these are the oldest bird. The second ancient bird fossils were of Cynornis discovered in China. Archaeopteryx के बाद जो दूसरा फॉसिल है डिस्कवर किया गया था वो था चाइना में. साइनोर्निस वाज मोर सिमिलर टू मॉडर्न बर्ड्स. और ये जो फॉसिल है ये मॉडर्न बर्ड्स से ज़्यादा मुशाबत रखता था. फॉसिल्स ऑफ इल्यूलेविस आर द मोस्ट रिसेंटली डिस्कवर्ड फॉसिल्स डेटिंग बैक टू द क्रिटेशियस डिपोजिट्स 115 मिलियन ईयर्स ओल्ड. ये नंबर 3 है फॉसिल्स जो कि बर्ड्स से रिलेट कर रहा है. द बर्ड्स आर बायपेडल वॉक ऑन 2 legs. बर्ड्स को हम बायपेडल कहते हैं बिकॉज दे वॉक ऑन 2 legs. देयर लेग्स आर कवर्ड बाय स्केल्स एंड देयर बॉडी इज कवर्ड बाय फीदर्स. बर्ड्स के जो लेग्स हैं स्केल से कवर्ड हैं और उनकी बॉडी फीदर्स से कवर्ड है. 4 limbs आर modified into wings which help them to fly. बर्ड्स के 4 limbs मॉडिफाई किए हुए हैं into wings जो कि उन्हें हेल्प करती है फ्लाई करने में. द बर्ड्स हैव क्लेविकल्स व्हिच आर फ्यूज्ड इनटू फर्क्यूला और विशबोन फंक्शनिंग
is the attachment for flight muscles. As I've already shared the image regarding this clavicles and wishbone, so that image was about this point कि बर्ड्स में क्लेविकल्स हैं जो कि फ्यूज़ किए हुए हैं into one bone, and that bone is known as furcula or wishbone. The largest and strongest muscles in birds are flight muscles. I've also shared image regarding this point. बर्ड्स के ट्राइसेप्स एंड बाइसेप्स मसल्स हैं जो कि उन्हें फ्लाइट मसल्स जिसे हम कह सकते हैं उन्हें उड़ने में मदद देती हैं. Moreover, the bones of birds are hollow or very light, filled with air cavities. बर्ड्स के जो बोन्स हैं वो नहायत ही हल्के हैं. क्यों? बिकॉज देयर बोन्स हैव एयर कैविटीज़. उनके बोन्स के अंदर एयर कैविटीज़ हैं. द कार्डल वर्टिब्राई ऑफ बर्ड्स आर फ्यूज्ड इनटू पिजो स्टाइल. Birds have four-chambered heart which keeps the deoxygenated blood separated from the oxygenated blood. बर्ड्स के हार्ट में 4 चैम्बर्स हैं जिसकी वजह से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ऑक्सीजनेटेड ब्लड से सेपरेटेड है. अगर हम बर्ड्स के आरबीसी की बात करें, सबसे बड़ा आरबीसी जो है वो ऑस्ट्रिच में पाया जाता है. इन बर्ड्स द जाज आर रिप्लेस्ड बाय हॉर्नी बीक्स. बर्ड्स में जाज नहीं होते बल्कि वो रिप्लेस किए गए हैं हॉर्नी बीक से जिसे हम चोंच कह सकते हैं. फर्टिलाइजेशन इज़ इंटरनल. बर्ड्स में फर्टिलाइजेशन इंटरनल होती है. देयर एग्स आर एमनियोटिक. एमनियोटिक क्यों है? क्योंकि बिकॉज दीज बर्ड्स आर एमनियोट्स और उनके एग्स जो हैं कैल्केरियस सेल से कवर्ड हैं. ऑल बर्ड्स आर ओवीपेरस. दे ले एग्स. जो भी बर्ड्स हैं वो ओवीपेरस हैं क्योंकि वो एग ले करते हैं. द क्लीवेज इन बर्ड्स इज restricted to the blastodisc. This is known as discoidal cleavage. In birds, fishes and reptiles, only germinal disc is divided. बर्ड्स, फिशेज एंड रिप्टाइल्स में सिर्फ और सिर्फ जर्मिनल डिस्क डिवाइड होती है. सारा एग जो है वो डिवाइड नहीं होता. दिस टाइप ऑफ क्लीवेज इज टर्म्ड एज म्यूरोब्लास्टिक और इनकम्प्लीट क्लीवेज. In birds, the first two cleavages occur in right angle to each other in vertical plane from top to bottom. पहली जो 2 क्लीवेजेस हैं बर्ड्स में वो वर्टिकल प्लेन में होती है और जो तीसरी क्लीवेज है द थर्ड क्लीवेज टेक्स प्लेस इन हॉरिजॉन्टल प्लेन जिसके बाद 8 ब्लास्टोमेर्स बनते हैं. तीसरी क्लीवेज के बाद रेस्ट ऑफ द क्लीवेजेस लीड टू द फॉर्मेशन ऑफ ब्लास्टोड्रम. फिर उसके बाद तीसरी क्लीवेज के बाद ब्लास्टोड्रम बनता है. जो भी क्लीवेजेस आते हैं फर्दर जो हैं अकर करते हैं. ऑल द सेल्स ऑफ बर्ड्स एम्ब्रियो कम फ्रॉम द एपीब्लास्ट. जो भी सेल्स हैं बर्ड्स के एम्ब्रियो के वो एपीब्लास्ट से आते हैं. दिस सेक्शन इन्वॉल्व्स आर्किटेरोन फॉर्मेशन विदाउट इन्वेजिनेशन. द एग इन बर्ड्स इज लेड एट द एंड ऑफ द ब्लास्टुला स्टेज. जब बर्ड्स के एम्ब्रियो का ब्लास्टुला स्टेज का एंड पर होता है तो उस टाइम जो बर्ड्स होते हैं एग ले करते हैं. दिस मीन्स बिफोर गेस्टुला. गेस्टुला से पहले द स्वेलिंग एट द इंटीरियर एंड ऑफ द प्रिमिटिव स्ट्रीक इज नोन एज द प्रिमिटिव नोड और हेंसस नोड. बर्ड्स में प्रिमिटिव स्ट्रीक होती है जिसका इंटीरियर एंड होता है, स्वेलिंग पार्ट होता है, उसे हम प्रिमिटिव नोड कहते हैं या उसे हम हेंसस नोड कह सकते हैं. बर्ड्स एक्सक्रीट यूरिक एसिड. बर्ड्स यूरिक एसिड एक्सक्रीट करते हैं. सम बर्ड्स हैव सुप्रा ऑर्बिटल साल ग्लैंड्स टू रिमूव एक्सेसिव सोडियम क्लोराइड थ्रू नसल ओपनिंग्स. बसल देयर आर नसल ओपनिंग्स इन बर्ड्स थ्रू विच द बर्ड्स एक्सक्रीट करते हैं जो भी एक्सेसिव सोडियम क्लोराइड होता है थ्रू विच टाइप ऑफ ग्लैंड्स? सुप्रा ऑर्बिटल साल्ट ग्लैंड्स. Their eggs are amniotic and covered by calcareous shells. बर्ड्स के एग एमनियोटिक हैं और कैल्केरियस शेल से कवर्ड हैं. मॉडर्न बर्ड्स आर डिवाइडेड इनटू 2 मेन सब क्लासेस
subclass Ratitae, and subclass Carinatae. I've also shared images and differentiated between flightless and flying birds. जो flightless birds हैं वो सब क्लास रेटिटाई से बिलोंग करते हैं. Members of the subclass Ratidae are called running or flyless birds because they cannot fly. Examples include ostrich, emu, kiwi, and cassowary. The main reason behind being flyless is their poorly developed muscles. Flyless क्यों हैं? I've also already described that उनके अंदर जो muscles हैं वो poorly developed हैं, ठीक तरह से developed नहीं है, जिसकी वजह से वो fly नहीं कर सकते. Flightless birds are not found in Pakistan. पाकिस्तान में नहीं होते except in zoo. So we can find them in zoo. The flightless birds have flat or raft-like sternum. Flightless birds का sternum में वो raft-like होता है. I have already shared image regarding this. Order Strutheniiformis includes large flightless birds such as ostriches. Order Reiformis includes rheas, flightless. Order Cassouriformis includes cassowaries, emus, flightless. And order Aterigiformis includes kiwi, flightless birds. So ये जो पहले चार ऑर्डर हैं ये फ्लाइलेस से बिलोंग करते हैं, फ्लाइलेस बर्ड से. Order Tinamiformis includes Tinamus of South America. Members of subclass Carinati are called flying birds because they can fly. Examples include pigeon, crow, parrot, owl, peacock, and chakor, and so on. The flying birds have sternum with keel. Flying birds का sternum pointed होता है. The flying birds have highly developed pectoral flight muscles, जिसकी वजह से ये फ्लाई कर सकते हैं. Their feathers in wings have interlocking mechanism. Order Strigiformis include owls. Owls belong to the order Strigiformis. Order Capri Mulgiformis includes birds which have owl-like head such as whippoorwills and goatsuckers. Order Passeriformis includes songbirds such as swallows, larks, crows, titmice, and nuthatches, and so on. Order Coraciformis include kingfishers, toadies, bee-eaters, and rollers. Order Pisciformis include woodpeckers. Order Galliformis include grouse, quails, and pheasants, turkeys. Order Gaviformis include loons. Order Apodiformis include hummingbirds. Order Caradiformis include shorebirds, sandpipers, and seagulls. A seagull, namely Arctic tern, Sterna arctica, scientific name है Arctic tern का एक bird है, has a migratory route of about 35,000 किलोमीटर. So ये एक bird है जिसका migratory route सबसे तवील तरीन है. They migrate from the Arctic to the Antarctic and back to the Arctic again. The Arctic terns are known as the world's longest migrators. इनका जो रूट है वो सबसे तवील तरीन है, इसलिए हम इन्हें कह सकते हैं वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट माइग्रेटर्स. Order Columbiformis include doves and pigeons. Order Psittaciformis include lories, macaws, and parrots. Order Anseriformis includes geese, swans, and ducks. They have webbed feet. इनमें जो feet है वो webbed है. Order Podicipediformis includes grabes. Their feet are also webbed but with flattened nails. इनके जो feet है थोड़ा सा ducks की तरह हैं, लेकिन उसके जो nails हैं वो flattened है, सीधे हैं. Order Procelariformis includes albatrosses, shearwaters, and petrels. Albatross is a seabird which spends most of his life in flight.
एज दे लिव कूल साउदर्न ओशियन। ये जो बर्ड है वो फ्लाइंग में मसरूफ़ कर देते हैं खुद को इन ऑर्डर टू कीप देम सेल्फ वार्म बिकॉज दे लिव इन कूल साउदर्न ओशियंस। Albatrosses belong to the family Diomedidae. Other pelicaniformes include pelicans, boobies, and cormorants, anhingas, frigate birds. Other syconiformes include herons, egret, storks, wood ibises, and flamingos. आर फेल्कनिफॉर्मिस नाम ही सजेस्ट कर रहा है तो इसमें फेल्कन्स ही होते हैं, हॉक्स, ईगल्स एंड वल्चर्स। आर ग्रूफॉर्मिस इंक्लूड्स मार्श बर्ड्स, ऐसे बर्ड्स जो डैम प्लेस में रहते हों, गीले प्लेसेस में रहते हों और दलदल में रहते हों, तो वो बर्ड्स आर्डर ग्रूफॉर्मिस से बिलोंग करते हैं। सो वी कैन कॉल देम मार्श बर्ड्स सच एज क्रेन्स, लिम्पकिंस, रेल्स, कूट्स। Cuculiformis includes cuckoos, roadrunners, and plantain eaters. Sphiniciformis includes penguins जो कि flightless हैं. Canter feathers are the most obvious feathers in birds. Birds में canter feathers हैं वो सबसे obvious feathers हैं. Down feathers functions in insulation. इनके जो down feathers हैं वो इंसुलेशन में उन्हें हेल्प करती हैं, कवरिंग में हेल्प करती हैं। आई हैव आल्सो शेयर्ड इमेजेस रिगार्डिंग द टाइप्स ऑफ फीदर्स इन बर्ड्स। फिलोप्ल्यूम फीदर्स और पिन फीदर्स हैव सेंसरी फंक्शन। बर्ड्स में जो फिलोप्ल्यूम फीदर्स हैं या पिन फीदर्स हैं इनमें सेंसरी फंक्शन होते हैं, वो सेंस कर सकते हैं एक्सटर्नल टेम्परेचर को या किसी भी टाइप के स्टिमुलाई को। There are some ways that birds use to maintain their plumage. प्लूमेज ओवरऑल जो भी फीदर्स हैं, फर्स हैं बर्ड्स में, उन्हें हम प्लूमेज कहते हैं। तो वो प्लूमेज बर्ड्स कैसे मेंटेन करते हैं, इनमें 4 तरीके जो हैं बर्ड्स अपनाते हैं। एक नंबर 1 है प्रीनिंग, नंबर 2 रीहुकिंग ऑफ हेमुलाई, नंबर 3 ऑयल ग्लैंड्स एंड नंबर 4 एंटिंग। प्रीनिंग क्या है? Preening is an action in which birds rub the bill over the feathers. This action keep the feathers clean and smooth. Birds अपनी चोंच से, ये जो बिल होती है या बीक होती है, और ये अपनी चोंच से रब करते हैं अपनी फीदर्स को ताकि वो क्लीन और स्मूथ रहे। एक और तरीका है एंटिंग। नेम से ही पता चल रहा है एंट से रिलेटेड है। एंटिंग इज कॉमन इन सॉन्ग बर्ड्स। सॉन्ग बर्ड्स में ये कॉमन है। इट इज़ एन एक्शन विच बर्ड्स पिक अप एंट्स इन द बिल एंड रब देम ओवर द फीदर्स। एंट्स जो हैं एक एसिडिक जो एक सीक्रेट करते हैं, अगर वो बर्ड्स पिकअप करते हैं, वो सॉन्ग बर्ड्स, वो अपनी बिल के थ्रू अपने फीदर्स के ऊपर रब करते हैं सो दैट एसिड इज अप्लाइड टू देयर फीदर्स. It is to note that formic acid that ants secrete is toxic to feather mites and thus protecting the birds. एसिड लगने के बाद उसके फीदर्स के ऊपर जो जिसे हम फॉर्मिक एसिड कहते हैं, तो ये माइट्स को डेटर कर सकते हैं। माइट से बचाने के लिए वो एंट्स को उठाकर अपने बिल के थ्रू रब करते हैं। The feathers of birds may contain pigments giving a variety of colors or even help in cryptic coloration. बस बर्ड्स के अंदर डिफरेंट टाइप्स ऑफ पिगमेंट्स होते हैं जो कि उन्हें क्रिप्टिक कलरेशन में हेल्प कर सकते हैं। There are 4 common types of flight. I have already shared images regarding this. That is gliding flight and flapping flight. The most common type जो कि flapping flight है, दूसरा नंबर है soaring flight and hovering flight. हमिंग बर्ड्स में जो होता है, द होवरिंग फ्लाइट इज ऑब्जर्व्ड इन हमिंग बर्ड्स। द सोरिंग फ्लाइट इज ऑब्जर्व्ड इन हॉक्स, vultures and soaring birds. The flapping flight is the most common type of flight. The gliding flight is observed in waterfalls. Most birds have ravenous appetite. They become hungry too early and this avian characteristic increases the metabolic rate of birds.
यही रीज़न है कि बर्ड्स जो हैं उनके अंदर मेटाबॉलिक रेट क्यों ज़्यादा होता है, क्योंकि वो जल्दी से ही उन्हें भूख लगती है। दे हैव रेवनस एपिटाइट। टंग इज़ इन वेरियस फॉर्म्स इन बर्ड्स। बर्ड्स के अंदर वेरियस बर्ड्स हैं, उनके अंदर वेरियस फॉर्म ऑफ टंग होता है। इन वुड पेकर द टंग इज़ बार्ब्ड, रफ होता है। वुड पेकर का जो टंग है बार्ब्ड होता है फॉर एक्सट्रैक्टिंग फूड और इंसेक्ट्स लार्वाई फ्रॉम द bark ऑफ ट्रीज। इन sapsuckers the tongue is specialized in excavating holes in trees to lick up the sap of tree trunks. In hummingbirds the tongue is modified for nectar extraction. Crop is a diverticulum of esophagus in birds which helps in ingesting large quantity of food. क्रॉप के अंदर जब बर्ड्स फूड इनटेक करते हैं वो उसके क्रॉप के अंदर ही स्टोर करते हैं फूड। यंग पिजन्स फीड ऑन पिजन्स मिल्क विच इज़ फॉर्म्ड बाय द proliferation and slugging of cells of crops lining. The crops are less developed in insect eating birds. ये जो क्रॉप्स हैं वो इंसेक्ट ईटिंग बर्ड्स में लेस डिवेलप्ड हैं, ज़्यादा हाईली डेवलप्ड नहीं होती। देर आर टू मेन रीजन्स ऑफ बर्ड स्टमक। बर्ड के अंदर जो स्टमक है उनके दो मेन रीजन्स हैं। नंबर 1 प्रोवेंट्रिकुलस, नंबर 2 वेंट्रिकुलस। द प्रोवेंट्रिकुलस secretes gastric juices to start digesting the food. Ventriculus is specialized in grinding seeds or other hard food materials. The birds excrete through cloaca. However, also form pellets which are ejected from the ventriculus through the mouth. बर्ड्स में अमूमी तौर पे एक्सक्रेशन क्लोका के जरिए होती है, लेकिन ऊल्स जो हैं वाहिद यूनिक बर्ड्स हैं जिसमें पेलेट्स की फॉर्मेशन होती है और वो वेंट्रिकुलस से माउथ के ज़रिए इजेक्ट होते हैं। द लंग्स ऑफ बर्ड्स आर कंप्राइज्ड ऑफ स्मॉल ट्यूब्स विच आर टर्म्ड एज पेराब्रोंकी। सम बर्ड्स बिकम लेजी और टार्बिड टू डिक्रीज देयर बॉडी टेम्परेचर। कुछ बर्ड्स लेजी होते हैं, वो नहायत ही सुस्त होते हैं ताकि वो अपना टेम्परेचर डिक्रीज़ कर सकें। सच एज विपुर विल्स एक ऐसे बर्ड्स हैं कैन ड्रॉप देयर बॉडी टेम्परेचर फ्रॉम 40 डिग्री सेल्सियस टू 16 डिग्री सेल्सियस। 40 से 16 डिग्री सेल्सियस तक वो अपना बॉडी टेम्परेचर डिक्रीज़ कर सकते हैं खुद को टारपिट करने के बाद। अदरवाइज इन कनेक्शन टू टेम्परेचर रेगुलेशन पेंटिंग कैन आल्सो बी ऑब्जर्व्ड इन बर्ड्स। कुछ बर्ड्स पेंटिंग भी करते हैं अपना माउथ ओपन करके, और वो रिपीटली जो है ब्रीथिंग की स्पीड इंक्रीज कर देते हैं। सो हेयर इज़ ए मैसेज दैट इज़ हाईलाइटेड इन येलो कलर, ए मैसेज फ्रॉम मी। प्लीज़ कीप वाटर बोल फॉर थर्स्टी बर्ड्स इन योर कोर्टयार्ड और ऑफिस बिल्डिंग, इफ़ पॉसिबल फीड देम। बर्ड्स अमूमी तौर पर आप उन्हें देख सकते हैं गर्मी पे वो पेंटिंग करते हैं। सो यू कैन पुट वाटर बोल, पानी का एक बोल वहाँ पर आप रख लें, कहीं पर भी रख सकते हैं, अपने घर के कोर्टयार्ड या ऑफिस बिल्डिंग के कोर्टयार्ड पर रख सकते हैं। अगर हो सके आप उन्हें फीड करें। वेरी फ्यू बर्ड्स स्पीशीज़ आर पॉलीएंड्रस। और कुछ बर्ड्स ऐसे होते हैं जो कि पॉलीएंड्रस होते हैं। दिस मीन्स फीमेल बर्ड्स मेट विद मोर देन वन मेल। अगर फीमेल बर्ड्स का एक से ज़्यादा मेल जो है से रिलेशन हो, so that means that those female birds are known as polyandrous. Some male birds are polygynous. This is an opposite term to the polyandrous. So male birds कुछ polygynous होते हैं. This means they mate with more than one female. The young birds are of two types. Young birds के दो types होते हैं, एक है अल्ट्रीशियल एंड दूसरा प्रिकॉशन। अल्ट्रीशियल में यंग बर्ड्स टोटली डिपेंड ऑन पेरेंट्स फॉर नरिशमेंट सच एज दोज ऑफ स्पेरोस।
टोटली जो अल्ट्रीशियल यंग बर्ड्स होते हैं वो अपने पेरेंट्स पर ही डिपेंड करते हैं नरिशमेंट के लिए। प्रीकोशियल हाईली एक्टिव होते हैं। यंग बर्ड्स आर इंडिपेंडेंट, alert and lively after hatching, such as chicks of hens. The birds have bursa of fabriceus, a sac which is located at the dorsal side of the cloaca. The tissues of bursa of fabriceus help in the maturation of WBCs, B lymphocytes. WBCs को mature करने के लिए bursa of fabriceus is very helpful. Most birds don't have salivary glands. बहुत से बर्ड्स में salivary glands नहीं होते. The scientific name of fish hawk is Pandion heliatus. So these are very much important points which I have collected for you after reading some books. All I hope that they will be very helpful for your upcoming lectureship days of zoology. So you can also repeat or search out the images of these birds that are included in these diverse forms of orders which I have discussed. So I'm very much thankful for your time. Thank you so much.